दोस्तों, पति पत्नी रात में सो रहे थे। तभी यह बंदा आकर लड़के को जगाता है और कहता है, 1 बजे बुलाया था, मैं आ गया। फिर लड़का कहता है, ठीक है, निकाल मेरे 1 लाख रुपये। तभी बंदा दे देता और कहता है, उठती नहीं जाएगी ना? ये फिर लड़का कहता है, नहीं, मैंने नींद की गोलियां खिला दिया था, और सुन, जो भी करना है आराम से करना। वो मेरी पत्नी है, और बाहर चला जाता है। फिर बंदा करने लगता है। फिर लड़का 4 बजे कहता है, दरवाजा खोल साले। फिर बंदा खोल देता है। तभी लड़का कहता है, साले मजे 2 लाख जितने ले लिया, अब निकल। तभी बीवी होश में आ जाती है। आगे देखने से पहले बेटे, मेरी प्रभु का मंदिर आप लोगों ने अयोध्या में बना दिया है। मैं बहुत खुश हूं, लेकिन आज मेरे कहने से राम जी को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और श्री राम लिख देना। तेरे सभी कष्ट दूर होंगे। अरे इतनी भी क्या जल्दी है उसको भेजने